السلام هلو، عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جی کون بول رہے ہیں آپ؟ جی میں محمد راشد حنفی بول رہا ہوں. راشد حنفی جی کہاں سے بول رہے ہیں؟ مہاراشٹر. مہاراشٹر میں کہاں؟ تھانہ ضلع. تھانہ ضلع. اچھا آپ کون سے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں؟ حنفی. ارے دیوبندی بھی حنفی کہتے ہیں، بریلوی بھی حنفی کہتے ہیں، جماعت اسلامی والے بھی حنفی کہتے ہیں، اور قادیانی بھی حنفی کہتے ہیں. چاروں مسلک والے اپنے کو حنفی کہتے ہیں. آپ مکمل بات کیوں نہیں کرتے؟ ابھی تو میں بات کیا ہی نہیں کچھ. نہیں آپ آپ بتائیے، جب حنفی بولے تو ہمیں چاروں اپنے کو حنفی کہتے ہیں، تو آپ کو قادیانی سمجھو. جی آپ قادیانی ہو؟ قادیانی کے کچھ روپے تو امت کا اجماع ہے بھائی. اوپر پہ تو وہ خود کو حنفی کہتے ہیں. آگے کوئی قادیانی فون کرے گا اور بولے گا میں حنفی ہوں، تو میں آپ کو قادیانی سمجھو نا. ایسے کیسے سمجھیں گے آپ مجھ سے؟ اور مزید جب پوچھیے وضاحت طلب کیجیے، میں وضاحت طلب کر لیتا ہوں. وضاحت جب بات پوچھے تو پوری بات مکمل. خیر الکلام ما قل و ما دل. حدیث میں ہے کہ جو بہترین کلام وہ ہے جو مختصر اور جامع ہو. پھر اتنی بات ہے، ابھی جو دو منٹ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں بول رہا سنی حنفی بدل بھی ہوں، بس مجھے بات کرنے کی وقت نہیں، ضرورت نہیں پڑتی. اچھا اچھا ٹھیک ہے، میں سنی حنفی دیوبندی ہوں. ابھی اتنی دیر کے بعد بولنا پڑا نا آپ کو، یہی بولتے ہیں تو بات طلب کر. اچھا ٹھیک ہے، کیا وہ آپ نے فون کیوں کیا تھا؟ ہاں تو بریلوی جی آپ نے فون کیا تھا 4-5 دن پہلے کسی کو لائن پر لے کر، میں کمپنی میں تھا. میں نے کہا میں کمپنی میں بول رہا ہوں. بریلوی جی آپ نے 4-5 دن پہلے کسی کو لائن کے لے کر فون کیا تھا میرے نمبر پر؟ ہاں تو کس لیے فون کیے تھے؟ میں کمپنی میں تھا اس دن. اچھا آپ کا نام کیا بتائیں؟ ارے اتنی جلدی بھول جاتے ہیں، محمد راشد حنفی. راشد دیوبندی حنفی. تو آپ کیا خود کو جو حنفی کہتے ہیں تو آپ کیا اسماعیل دہلوی، اسماعیل دہلوی کو آپ حنفی مانتے ہیں؟ جی اسماعیل دہلوی جس کو آپ لوگ شہید کہتے ہیں وہ تو حنفیت سے بغاوت کر چکے ہیں، اور اس کو آپ اپنے اکابر مانتے ہیں. جو حنفیت کا غدار ہو، حنفیت کا خلاف ہو، اس کو آپ حنفی بھی مانتے ہیں اور خود کو حنفی مانتے ہیں. یہ شاہ اسماعیل شہید کون ہے؟ شاہ اسماعیل شہید بھی کہہ رہے ہیں اور آپ بول رہے کون ہے؟ پھر دیوبندی بھی اپنے کو کہتے ہیں، اتنی تضاد آپ کے اندر کیوں ہے جناب؟ اچھا تو یہ احمد رضا صاحب جو ہے یہ بھی تو کہہ دیتے ہیں کہ حنفیت کے لیے باغی ہے. کون سے مسئلے میں باغی ہے بتائیے ذرا. ہر ایک مسئلے میں باغی ہے. ہر ایک مسئلہ، ہر ایک مسئلہ نہیں، ایک مسئلہ، ایک مسئلہ بتائیے. تو آپ کو اگر مطلب کسی موضوع پر مکمل گفتگو کرنا ہے تو آپ ایک کام کیجئے، آپ مغرب یا عشاء کا بات کا وقت دیجئے. تو میں بات کرنے میں کیا تکلیف؟ ابھی جو آپ نے دعویٰ کی ہے دلیل سامنے ہونے ہو کر سامنے جب دلیل موجود ہو تبھی بات کرنا چاہیے، ورنہ بات نہیں کرنا چاہیے. آپ نے بھی ابھی کی تو ابھی بات جواب نہیں. میں نے آپ جو آپ نے کہا شاہ اسماعیل شریف کے بارے میں کہ وہ حنفیت کے باغی ہے، اس کے جواب میں اس کا دلیل میں دوں گا. آپ جو دعویٰ کا دلیل آپ دیجیے. ہاں ٹھیک ہے، پہلے آپ نے دعویٰ کیا، آپ اسکین بھیجیے، حوالہ دیجیے کتابوں. ہاں حوالہ جی اشرف علی، اشرف علی تھانوی نے ارواح ثلاثہ میں لکھے ہیں. واٹس ایپ مجھے، واٹس ایپ پہ مجھے اسکین بھیجیے، پھر بعد میں پڑھیے گا. جب آپ نے کال کیا ابھی اسکین واٹس ایپ پہ ابھی نہیں بھیج پاؤں گا نا. ہاں تو اسی لیے تو میں نے کہا کہ کیا کہتے ہیں کہ آپ جو ہے مکمل گفتگو کرنا ہے. جب آپ نے ابھی، جب آپ نے ابھی دعوت کیا، جب آپ نہیں مجھے اسکین بھیجیے، جب آپ نے ابھی دعوت کیا ہے تو ابھی حوالہ کتاب کتاب مجھے بھیجیے. اچھا وہی بات، وہی بات میں نے کہا تو آپ نے کہا کہ میں ابھی کیسے حوالہ دے دوں. وہی بات میں نے کہا تو آپ نے دعویٰ کر کے دلیل دو سکتے ہیں نا، کوئی سی کتاب میں آپ کر سکتے ہیں نا. نہیں ذہن میں ہو تو ذہن، اسی لیے آپ کے ذہن میں نہیں ہے. سنیے آپ، ہاں آپ رکیے رکیے، میں دیکھتا ہوں کتاب میں اگر میرے پاس، نہیں تو میں ابھی کہیں آیا ہوں میرے پاس ابھی کتاب اگر نہیں ہوگا. ہاں تو اسی میں تو کہہ رہا ہوں میں آپ کو، آپ اپنے مقام پر پہنچ جائے. پڑھنے اسماعیل دہلوی کے بارے میں ہے،
रफा दिन करता था तो साफाई भी करते हैं। साफ वो हनफी रफा दिन करता है। रफा सर हनफी भी करते हैं। साफी था हनफी रफा दिन करते हैं। साफाई आप तो बुजुर्ग शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह हनफी थे या साफाई थे या हम्बली थे? क्या थे? अब्दुल कादिर जिलानी हम्बली थे। हम उनको अपना बुजुर्ग मानते हो? बेशक मानते हैं। तो वो हनफी रहते बुजुर्ग क्यों मानते हो? हनफी मतलब जो हनफी हो वही बुजुर्ग होगा। अगर शाह इस्माइल सईद रहमतुल्लाह अलैह हनफी नहीं थे, साफाई थे, हम्बली थे, जो भी थे, क्या वो बुजुर्ग नहीं हुए? जो हनफी रहेगा वही बुजुर्ग रहेगा? नहीं नहीं, जो हनफी आपको कहे और फिर बाद में हनफी आपसे बगावत करे, बगावत करते हैं, बगावत का स्टैंड दीजिए बात उन्होंने दिया है आपको। नहीं मेरे को समझाइए मत, आपने जो दावत दिया है आप किताब से दलील दो। ये समझाइए मैं समझाऊंगा आपको। आप मुझे किताब से दलील दीजिए, मैं आपकी कही हुई बात को नहीं मानूंगा, मैं किताब को मानूंगा। अच्छा ये बताइए सलाका में भेजिए, व्हाट्सएप पे भेजिए, पढ़िए नहीं व्हाट्सएप पे भेजिए, मैं खुद पढ़ूंगा उसको। पहले खुद पढ़ेंगे हाँ, फिर मगरिब के बाद आप बात करेंगे। आ जाए ना उसी लाइन पे। यही बात मैंने कहा, यही बात जब मैंने कहा आपको तो आपने कहा कि जब दावा करो तो दलील दो। अब आप भी आ जाए ना मगरिब बाद इस बात पे, वही बात मैंने आपको बता रहा हूँ, आप नहीं मान रहे हैं। मैं आपकी बात पर की यकीन करूँ जब तक मैं किताब से नहीं देखूंगा। अच्छा आयो नदी राम इंडिया के फास्ट फूल बेरो भाई पता भाई बोली। अच्छा जी मैं आपकी बात करती हूँ यकीन करूँ, आप हवाला दी किताब से स्कैन दीजिए, हवाला दीजिए, मैं उसको पढ़ूंगा, फिर मैं उसके बाद इस पर आपसे जीरा करूँगा। अच्छा ठीक है फिर मगरिब के बाद बात होगी इस पर। आप और एक बात बताइए आप भी मैंने तो कोई दावा ही नहीं किया। आपने कहा कि अहमद रजा हनफी से दावा की है, उसकी दलील देंगे आप? हाँ बिल्कुल इंशाल्लाह दावा का दलील देंगे बिल्कुल इंशाल्लाह। चलिए ठीक है, आप मुफ्ती हैं? जो भी है आपके सामने हूँ, मैं जो भी हूँ। नहीं मैं तो छुपा रहे हैं, कॉल किया ना, जो मसला आपको चाहिए वो मिल जाएगा। पहले या मुफस्सिर हूँ, सब कुछ हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आपके जवाब देने के लिए काफी हूँ। क्यों अपनी पहचान छुपा रहे हैं? अगर आप मुफ्ती हैं तो बताइए ना, पहचान छुपा रहे हैं ना, बताइए ना आप मुफ्ती हैं क्या है? मैं हकीर फकीर हूँ, बिल्कुल हकीर फकीर हूँ मैं। हकीर फकीर हूँ, आपने अपने को बड़ा नहीं कहता, अपने को कोई मुफ्ती है एक मिनट, अगर कोई मुफ्ती है अगर उसे कोई शक्ता है अगर आपने शिक्षा किया है आप मुफ्ती है तो कहेगा ना हाँ भाई मैं मुफ्ती हूँ, क्यों नहीं कहेगा? तो छुपाना हुआ अपने इल्म को, छुपाना अपने इल्म को, इल्म तो जाहिर करना होगा तब जाहिर करेगा। लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कहता मैं बहुत बड़ा, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मुझको दो सवाल करिए। सुनिए मैंने आपसे इसलिए पूछा कि आप मुफ्ती, मैंने आपसे इसलिए पूछा कि आप मुफ्ती नहीं है, बिल्कुल मुफ्ती नहीं है, मुफ्ती नहीं है, मैं एक अदना तालिबे इल्म हूँ, मुफ्ती नहीं है, मुफ्ती है कि नहीं? हाँ या ना, कुछ नहीं बोला, हाँ या ना, इस पर कोई वोटिंग या नहीं है आप? अच्छा नाम जवाब देना पड़ेगा। अच्छा तो आप मुफ्ती नहीं हो? कि मैं एक अपना अपना काबिल हूँ, मैं गाली देने लगी बात कर, मैं एक दो सवाल देंगे उससे पता चलेगा कौन मुझे किसी मसले पर आपसे सवाल करना था। आप जब दलील नहीं दे रहे आप मेरे सवाल का जवाब दे सकते हैं? नहीं दे रहा है तो वक्त जाया ना करें, दलील तो आप नहीं दे रहे ना, आप अपने ही क्या कहते हैं कि उससे भाग रहे हैं, मुझे मेरे सवाल का जवाब दीजिए जरा। नमाज से सुनिए, हाँ वो तो मगरिब बाद का वक्त हो गया ना, अभी मुझसे मेरा ताकत, मैं एक सवाल पूछना था, मुझे मसला जानना था और कुछ नहीं, तो ये इख्तलाफी बात नहीं कर रहा हूँ मैं। मैं ये पूछना चाहता था कि हम जैसे नमाज की नियत करते हैं तो जैद ने कहा कि नियत करता हूँ मैं चार रकात नमाज सुन्नत मुअक्कदा वास्ते अल्लाह और उसके रसूल के, मेरा तरफ काबा शरीफ के अल्लाह अकबर,
तो क्या ये नियत दुरुस्त है, इससे नमाज हो जाएगी? मैं यही पूछना चाहता था आपसे। हाँ, नियत जुबान से कर सकते हैं और दिल में करने काफी है। नहीं नहीं, जबान मेरे आपने अल्फाज को नहीं सुना। जैद ने कहा, जैद ने कहा मैं नियत करता हूँ चार एकात नमाज सुन्नत मुअक्कदा या फर्ज अल्लाह और उसके वास्ते अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते अल्लाह, नमाज इबादत अल्लाह के लिए अल्लाह। तो मतलब जब उसने कहा जैद ने वास्ते अल्लाह और उसके रसूल के, तो क्या नमाज हो जाएगी? ये इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए, तो नमाज नहीं होगी? नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के, अल्लाह की इबादत है, नमाज इबादत है, इबादत अल्लाह के लिए। वही तो मैं भी जानता हूँ इबादत अल्लाह के लिए है। तो जैद ने जब कहा कि वास्ते अल्लाह और उसके रसूल के, तो नमाज हो चुकी है? रसूल का नाम लेने के पीछे जैद का क्या वजह है वो बताना जरूरी है भाई। अल्लाह और उसके वास्ते, अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते नमाज पढ़ रहा है ना, रसूल की इबादत कर रहा है। अगर रसूल की इबादत कर रहा है तो मुशरिक है, अगर रसूल की इबादत नहीं कर रहा है जैद, अगर अनपढ़ जाहिल है, और ऐसी नियत अनपढ़ जाहिल लोग करते हैं, जुबानी नियत करना जरूरी समझते हैं, और जुबानी जरूरी नहीं, जरूरी नहीं होता। उसने जरूर जबान से भी नहीं कहा, उसने अपने दिल में ही नियत कर लिया कि मैं नियत कर रहा हूँ अक्सर उसके अल्लाह के चार का नमाज सुनते मुआफ़िदा, तो क्या नमाज हो जाएगी या नहीं होगी? हाँ, उसने अपने दिल में नियत किया कि मैं नियत करता हूँ, अपने दिल में जबान से नहीं कर रहा है। हाँ, मैं नियत करता हूँ चार एकात नमाज फर्ज वक्त जोहर रुख मेरा तरफ सादा शरीफ के वास्ते अल्लाह और उसके रसूल के, तो जैद का ये नियत करना रसूल की इबादत करना करने वाला भी मुशरिक है। ईसाई लोग भी मुशरिक इसलिए है कि वो रसूल की इबादत करते हैं। अच्छा अच्छा, नमाज की इबादत करते हैं। अच्छा अच्छा, तो उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले लिया तो नमाज इसका मतलब मुशरिक हो जाएगा? नहीं, नाम लिया तो मुशरिक नहीं होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर इबादत में शरीक करेगा तो मुशरिक होगा, नाम लेने से मुशरिक नहीं हो रहा है। अल्फाज के हेर फेर में बहुत बहुत फर्क हो जाता है। आप मेरा सवाल मतलब नहीं समझ रहे, इबादत है रसूल का, इबादत भी शिर्क है, इबादत है। जैद ने यहाँ पे अल्लाह और उसके रसूल का नाम लिया है, तो ये मतलब ना क्या कहते हैं कि फिर ये क्या हुआ? रसूल के लिए नहीं बोल रहे हैं आप, रसूल के लिए नहीं। अल्लाह ने कुरान में फरमाता है इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती, मेरा जीना, मेरा मरना, मेरा नमाज, मेरी कुर्बानी सब अल्लाह के लिए, रसूल के लिए नहीं। अच्छा, तो वही तो मैं कह रहा हूँ कि जब जैद ने कहा कि वह नियत करता हूँ दो रकात नमाज सुन्नत मुअक्कदा वास्ते का मतलब लिए, लिए वास्ते, दोनों अल्फाज उर्दू में ऐसा ही आता है, वास्ते मतलब लिए नमाज करता है अल्लाह और उसके रसूल के, नमाज अल्लाह के लिए और रसूल को अगर सवाब पहुँचाने के लिए, रसूल को इसाले सवाब के लिए अगर पढ़ रहे, सवाब अल्लाह देगा, इबादत अल्लाह की, सवाब रसूल के लिए तोहफा, जैसा खाना खिलाकर उसके सवाब इसाले सवाब किया जाता है। आप मेरा सवाल नहीं समझ रहे हैं, आप इसाले सवाब पे जा रहे हैं, मेरा सवाल आप नहीं समझ रहे हैं। हाँ, कितने बार उसका कहाँ दिया आपने जवाब? जैद कह रहा है अनपढ़ आदमी की समझ में जवाब दिया, कहाँ दिया आपने जवाब? आप जैद ने कहा कि अल्लाह की इबादत है रसूल के लिए बोलने से, नमाज रसूल के लिए हो तो शिर्क होगा। हाँ, वही कह रहा हूँ, मतलब नमाज अल्लाह की है रसूल की नहीं। हाँ, अच्छा, इबादत अल्लाह की बात हो गई ना। हाँ, वही तो पूछ रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ मैं आपसे, तो मतलब जैद ने यहाँ पे जो अल्लाह के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया, तो जैद क्या कहते हैं कि उसने शिर्क किया है ना? हाँ, क्योंकि वो अल्लाह और उसके रसूल के वास्ते नमाज है, जबकि नमाज खालिस अल्लाह के लिए है, और जैद ने क्या कहते हैं कि यहाँ नियत अल्लाह के रसूल के, अल्लाह के रसूल के वास्ते भी किया है, तो आप का यहाँ नाम लेने से जैद ने शिर्क किया ना? हाँ हाँ, वही तो पूछ रहा हूँ, अब आपने साफ जवाब दिया। अच्छा, और एक मसला था, क्या कहते हैं कि बस नहीं, एक मिनट रुकिए ना, जरूरत नहीं, एक मिनट, एक मिनट रुकिए, हाँ रुकिए ना, एक मिनट रुकिए, फोन मत काटिए, एक मिनट, एक सवाल का जवाब दे, मैं आपसे कोई गलत बात कर रहा हूँ क्या? सवाल ही तो पूछ रहा हूँ ना। हेलो, बोलो। हाँ, जैसे हम चार रकात नमाज पढ़ते हैं, दो रकात के नमाज के बाद हम जो है कहते हैं कि जलसे में बैठते हैं, हम अत्तहियात पढ़ते हैं, कलमा शहादत पढ़ते हैं, फिर इसके बाद हम तीसरी रकात के लिए खड़े होते हैं, लेकिन जैद के ऊपर क्या कहते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उल्फत गालिब है, मोहब्बत गालिब है,
वो अत्तहियात पढ़ने के बाद जो है दरूद इब्राहिमी भी पढ़ता है। दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद फिर क्या करते हैं कि वो तीसरी और चौथी रकात पूरी करता है। तो क्या यहाँ के दरूद सैयद जो है पढ़ सकते हैं दूसरी रकात के दरमियान? नहीं, यहाँ पर दरूद इब्राहिमी हनफी के नजदीक मकरूह है और सिजदा सहूल आजिम है दरूद पढ़ने पर। अच्छा, मतलब कि दरूद अगर पढ़ लेगा गलती सिजदा सहू, सहू का मतलब गलती, सिजदा गलती का इजाला करने के लिए दो सिजदा किया जाता है, सिजदा सहूल आजिम होता है दरूद शरीफ पढ़ने पर। फर्ज नमाज पर और सुन्नत मुअक्कदा पर दरूद शरीफ नहीं है। हाँ, नफल में और सुन्नत गैर मुअक्कदा में पढ़ सकते हैं। अच्छा, तो मतलब जाहिर है यहाँ आपने सुन्नत पर दरूद पढ़ लिया तो मतलब ये नमाज में गलती शुमार की जाएगी। और मतलब जाहिर है अगर यहाँ दरूद पढ़ लिया, हो गई बात? जी जी, आवाज जा रही है? हेलो, जा रही है आवाज? मैं ये कह रहा हूँ अगर जैद ने यहाँ पर दरूद शरीफ पढ़ लिया और सजदा सहू नहीं किया तो क्या नमाज उसको दोबारा लौटानी पड़ेगी? हाँ, सजदा सहू करना लाजिम है, दोबारा लौटानी पड़ेगी। मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ने से उसकी नमाज नहीं हुई? नमाज तो हुई। मकरूह तहरीमी का मतलब ये होता है नमाज सही हुई उसका सवाब कम हो गया, क्योंकि तरतीब रसूल को, रसूल की मोहब्बत, रसूल के अहकाम के मुताबिक रसूल से मोहब्बत करना, रसूल के अहकाम क्या है, रसूल का फरमान क्या है, रसूल की इताअत क्या है, रसूल ने जो कहा उसको मानना ही सबसे बड़ी ये मोहब्बत है। हाँ, मैं नमाज रसूल की मोहब्बत, जैसा ईसा अलैहिस्सलाम को ईसाई लोग मोहब्बत करने का दावा करते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम के कहने के मुताबिक मोहब्बत करना चाहिए, ना कि अपनी मनमानी से मोहब्बत करे। मैं नमाज के मुताबिक आपसे बात कर रहा हूँ, बात पर है। रसूल ने जो मना किया, रसूल ने जो हुक्म दिया, हुक्म के खिलाफ ना हो। हाँ, हुक्म के खिलाफ होना, हुक्म के खिलाफ हुआ यहाँ मोहब्बत नहीं है। अच्छा, हुक्म के खिलाफ होने में मोहब्बत नहीं है, समझ में आएगा। तो वही मतलब इसका निचोड़ यही हुआ कि अगर जैद ने यहाँ पर दरूद शरीफ पढ़ लिया तो और अगर वो सजदा सहू नहीं किया उसको नमाज लौटानी है, उसकी नमाज नहीं होगी, सिर्फ इसलिए कि उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरूद शरीफ पढ़ा है ना। हाँ, दरूद शरीफ पढ़ने से नमाज उसकी नहीं हुई जी, अगर सजदा सहू ना किया तो। हाँ, चलिए माशाल्लाह, ठीक है ठीक है, ठीक है। तो आपका कहने का मतलब ये है अगर किसी ने नमाज में दो रकातों के बाद जलसे में तैयार के बाद दरूद शरीफ पढ़ लिया तो दरूद शरीफ पढ़ने की वजह से उसकी नमाज नहीं होगी, अगर सजदा सहू नहीं किया तो उसको नमाज लौटानी होगी, बराबर? हाँ, जी। चलिए माशाल्लाह, चलिए देखिए भाई, ये है बरेलवी मुफ्ती जलालुद्दीन साहब, ये कह रहे हैं कि अगर नमाज में किसी ने दरूद शरीफ पढ़ लिया तो इसकी नमाज नहीं होगी अगर सजदा सहू नहीं किया तो। और यही बात शाह इस्माइल सैयद रहमतुल्लाह ने कहा है कि अगर नमाज में क्या कहते हैं कि किसी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्याल में डूब गया, सर्फ हिम्मत अगर वो बिल्कुल उसने डूब गया तो कहते हैं कि उसकी नमाज नहीं होगी। और यहाँ सिर्फ दरूद शरीफ, यहाँ सिर्फ दरूद शरीफ पढ़ लेने से नमाज नहीं होगी, कहते हैं मबहस नहीं। अभी आपने क्या कहा, आपने कहा कि अगर वो दरूद शरीफ पढ़ लेगा तो नमाज नहीं होगी, नमाज लौटानी होगी। और शायद मैं सही रहमतुल्लाह अलैह यही समझा रहे हैं तौहीद क्या, कि नमाज खालिस अल्लाह के लिए है। अगर नमाज में क्या कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में डूब गया तो उसकी नमाज क्या कहते हैं कि नहीं होगी, तो आप यहाँ पे गुस्ताखी का फतवा लगाते हैं। और तो आप कह रहे हो कि दरूद शरीफ पढ़ लेगा तो नमाज नहीं होगी, तो गुस्ताखी नहीं है आपकी? आपको दरूद शरीफ नहीं हुई यहाँ तो यहाँ गुस्ताखी कैसे हुई? तो आप कह रहे हैं ना नदी को, नदी के ऊपर दरूद पढ़ने का नमाज नहीं होगी, कह रहे नहीं कह रहे पढ़ने के बारे में। दरूद से क्या दुश्मन है? दरूद से आपको क्या दुश्मन है? तुम्हारी जहालत सुने, तुम्हारी जहालत से कि वही वही चीज क्या कहते हैं कि जब शाह सैयद रहमतुल्लाह अलैह अपने क्या कहते हैं किताब में तौहीद के बारे में बताया नहीं है। आपने कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ पढ़ने से नमाज नहीं होगी, यही बात जब शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह क्या कहते हैं कि यही बात समझा रहे कि नमाज खानी, नमाज खानी क्या कहते हैं और जब वो नमाज खाली अल्लाह के लिए, आपने कहा कि नमाज खाली अल्लाह के लिए, तो जब क्या कहते हैं कि नमाज के अंदर, नमाज के अंदर कोई नबी के ख्याल में डूब जाए तो उसके ख्याल उसकी नमाज कहने से आप अल्लाह के तरफ हट जाएगी नहीं?
बैल और गधे के ख्याल को तस्बीह देना गुस्ताखी है, बैल और गधे के ख्याल के बराबर कहना गुस्ताखी है। बराबर आपने कहा आपने कहा नबी पर दरूद पढ़ने से नमाज नहीं होगी, जब नबी पर दरूद पढ़ने से नमाज नहीं होगी, नबी पर दरूद पढ़ लेने से नमाज